यार भाई तू उधर कहाँ चला गया यार। अरे साला ऊपर कहाँ से आ गई रे। अरे चल चल इस लाइट पे चल। अरे चल वहां का चल जाएगा। अरे यार हम खांसी से परेशान है, चल आवत। अरे सर पोखरम का करता रे। अरे तारा मछली पकड़ दे, कितना बड़ा मछली भाई। अरे सर टें का कर रहे हो, बैठी कर चल, बैठी कर चल, मछली पकड़ चल उठ। हाँ सर जो अपने खांसी की इलाज करा, मैच के लिए आ जा ले चल। इस सारे हमारा दिमाग खराब कर जाने बा। वहाँ पुगरबा का करता हो नीचे है। अरे यार का करे, अपने खांसी से हम परेशान बाटी। अब कहाँ चली गई, कहाँ गई रे। अरे सर पेड़ बाप का कर दे, चल यार अरे पेड़ा बाप चढ़ जाता चल। अब की बार सही से तो गेनो बैठ वाले घरे चल जाओ चल। ठीक है थी कहाँ पहुंच गए रफ्तार में। ये मारा था, ये मारा था। ऐसा हम लिखते मात्र जो अपने खांसी पे ले जो यार पे खोखी से हम परेशान बाटी। अरे सर वो सर चल बैठ के चल। जाके हम घरे हम खेल अपने खोखी से परेशान बाटी। पकड़ मारो जो पकड़ पकड़ ले पहन के लौड़े रुक